हेलो गाइस, वेलकम बैक अनदर वीडियो ऑन माय यूट्यूब चैनल लाइव गुड टेक। दोस्तों आज से पहले दोस्तों मैंने अपने इस चैनल पे 2 से 3 पीसी असेंबल करके आप लोगों को दिखाया हुआ था जो कि लो बजट वाले थे। लेकिन आज के इस वीडियो में भाई करने वाले हैं बहुत ही ज़बरदस्त गेमिंग CPU का असेंबल। तो अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नीचे आपको बेल आइकन मिलेगा, उसे भी फटाफट से जा करके प्रेस कर दीजिए। सो गाइस, सबसे पहले तो जिन हार्डवेयर का मैं यहाँ पर यूज़ करने वाला हूँ उनका प्राइस मैं आपको बता देता हूँ। हार्डवेयर का स्पेसिफिकेशन क्या उसकी डिटेल्स है वो मैं इस वीडियो पे नहीं बताऊंगा, क्योंकि सेपरेटली मैंने हर हार्डवेयर के ऊपर वीडियोस ऑलरेडी बना रखी है। उसका लिंक जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जा करके उसको देख सकते हैं, और ऊपर आई बटन में भी मिल जाएगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं अपने CPU केस की, तो भाई CPU केस जो हमारा है वो आता है 2400 रुपीज़ का। इसके बाद अगर मदरबोर्ड की बात करते हैं तो मैंने यहाँ पर MSI मदरबोर्ड का यूज़ किया हुआ है जो कि आपको मिल जाएगा 6500 रुपीज़ तक। और प्रोसेसर जो मैंने यूज़ किया i5 12 जनरेशन का प्रोसेसर है, ये अप्रॉक्स आपको 12,000 रुपीज़ के आसपास मिल जाएगा। 16 GB रैम का यहाँ पर यूज़ मैंने किया है क्रूसिल ब्रांड का, जो कि आपको 2500 रुपीज़ तक मिल जाएगा। यहाँ पर जो मैंने SSD यूज़ की वो PNY और WD की है, वो डिपेंड करता है आप कितनी SSD यूज़ करते हैं। तो दोनों SSD मेरी लगभग 2500 रुपीज़ की है। ग्राफिक कार्ड के लिए यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ GT 1030 वाला ग्राफिक कार्ड, जो कि अप्रॉक्सीमेटली 8000 से 9000 के बीच में मिलता है। और PSU के लिए यहाँ पर जेब्रॉनिक का PSU यूज़ कर रहा हूँ जो कि 450 वाट का PSU है। तो बिना देरी के सभी हार्डवेयर को करते हैं अपने CPU केस में असेंबल, और इसके बाद विंडोज़ इंस्टॉल करेंगे, कुछ गेम इंस्टॉल करेंगे और गेम प्ले करके भी देखेंगे।
सो गाइस फाइनली CPU असेंबल का जितना भी काम था वो सब कंप्लीट हो चुका है। अब फाइनली आपसे मिलते हैं इसमें विंडोज़ 11 को इंस्टॉल करके और कुछ इंटरेस्टिंग गेम्स को इंस्टॉल करने के बाद, और उसके बाद करते हैं कुछ इंटरेस्टिंग गेम प्ले। सो गाइस डेफिनेटली यहाँ पर मैंने अपने इस गेमिंग पीसी को बिल्ड करने में जो भी कॉन्फ़िगरेशन का यूज़ किया हुआ है, बहुत ही ज़बरदस्त का रिस्पांस मुझे देखने को मिला है। गेमिंग एक्सपीरियंस की अगर बात करते हैं, गेम प्ले की बात करते हैं, तो भाई काफ़ी ज़्यादा स्मूथनेस मुझे देखने को मिली और FPS वगैरह भी ठीक ठाक इसमें मिल जाता है। फिलहाल मैंने यहाँ पर जो FPS देखा है वो 100+ देखने को मिलता है GTA 5 में, और जो भी यहाँ पर मैंने सेटिंग रखी थी वो सभी हाई ग्राफिक्स पर भी प्ले किया हुआ है और मीडियम ग्राफिक्स पर भी प्ले करके देखा है। हाई ग्राफिक्स पे 100+ मतलब 120 110 के आसपास रहता है, और जब मीडियम सेटिंग पे इसको प्ले करते हैं तब ग्राफिक्स का जो FPS है वो लगभग 150 के आसपास पहुंच जाता है। अगर यहाँ पर अपने इस कॉन्फ़िगरेशन की बात करते हैं तो मुझे यहाँ पर सिर्फ एक चीज़ की कमी लगती है, वो है ग्राफिक कार्ड को लेकर के। अगर अपने इस पीसी में मैं यहाँ पर ग्राफिक कार्ड थोड़ा सा RTX या GTX सीरीज़ का लगाता तो फिर मैं यहाँ पर और भी ज़्यादा मुझे अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता, क्योंकि मैंने सिर्फ एक GT 1030 का यूज़ किया है जो कि एक एंट्री लेवल ग्राफिक कार्ड है, तो उतना अच्छा यहाँ पर एक्सपीरियंस देखने को मिला। मतलब कि जो कलर डेप्थ वगैरह होती है वो उतना क्लियर इस ग्राफिक कार्ड में देखने को नहीं मिलता। तो वैसे तो ग्राफिक कार्ड को छोड़ करके और भी जितना कॉन्फ़िगरेशन है वो परफेक्ट है बिल्कुल एक गेमिंग पीसी के लिए। तो अगर आपको इनमें से कोई भी हार्डवेयर बाय करना है तो उसको बाय करने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इजीली उसको बाय कर सकते हैं। फिलहाल के लिए आज के इस वीडियो को रखते हैं बस ये तक, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैव ए नाइस डे, टेक केयर दोस्तों।